यह लड़की अपने घर जा रही होती है, तभी इसे इस बिल के अंदर से किसी का आवाज सुनाई देता है। तो जैसे ही यह लड़की देखने जाती है तो उसे कोई खतरनाक चीज बिल के अंदर खींचने लगता है। तुरंत यह लड़का लड़की को बचाने के लिए आता है पर बचा नहीं पाता है और तुरंत जाकर अपने दोस्तों को बुलाकर लाता है। जब इसका दोस्त बिल के अंदर देखने जाता है तो उसे भी वह खतरनाक चीज बिल के अंदर खींच लेता है। फिर यह दोनों लड़के डरकर इस रस्सी में खाने का सामान बांधकर इस बिल के अंदर डाल देते हैं। दोस्तों, लास्ट में इस बिल के अंदर से कुछ ऐसा चीज निकलता है जिसे देखकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप इंडिया से हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों, जब ये लड़के रस्सी को बिल से बाहर खींचते हैं तो बहुत ही खतरनाक भूत बाहर निकलता है जिसे देखकर सभी डरकर यहाँ से भाग जाते हैं।